हेलो फ्रेंड्स। आज हम आपसे एक ऐसी किचन इंग्रेडिएंट के बारे में बात करने वाले हैं जो आपको जो है कितने ही सेहत में फ़ायदे देती है और आपके किचन में जो है लगभग ये चीज़ हमेशा ही पाई जाती है। सबके घर में किसी न किसी रूप में इसका प्रयोग भी किया जाता है। लेकिन जो आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, जिस फ़ायदे की आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं आपके हेल्थ के लिए, वो है कफ़। और जो है कफ से जुड़ी हुई अन्य समस्याएं जो आमतौर पर सीज़न चेंज होने के समय में देखी जाती हैं, जैसे कि सूखी कफ होती है लोगों को, या जो है बलगम वाली खांसी होती है, या इसके अलावा नज़ला हो जाता है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स के लिए जो है आप कई बार बहुत सारी दवाइयाँ भी खाते रहते हैं, तो भी आपको जो है बहुत ज़्यादा आराम नहीं मिलता है, क्योंकि जैसे ही वेदर चेंज होगा तो अचानक से जो है वो समस्या आपको आके घेर लेगी। तो यहाँ पर जो है जैसे ही इन चीज़ों की बात आती है, तो उसके लिए आपको जो है बहुत कुछ सिंपल जो है घरेलू नुस्खे आप अपना सकते हैं, जिससे कि आपकी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो ये सब हैं ये आपको होंगी नहीं, क्योंकि आपके शरीर की इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। और इस इम्यूनिटी के बढ़ने के साथ साथ जो है आपके फेफड़े मजबूत होंगे, जो किसी भी प्रकार के सीजनल चेंज को जो है आसानी से झेल सकते हैं, और वहाँ का डिफेंस सिस्टम मजबूत हो जाएगा। तो जिस इंग्रेडिएंट की हम यहाँ पर बात करने जा रहे हैं वो है शहद। शहद को जो है आप कितने ही तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद को सिंपली लोग जो है वेट लॉस के लिए इस्तेमाल करते हैं, या जो है गला ख़राब हो तो उसको इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है किस प्रकार से आप शहद का इस्तेमाल करें कि वो आपकी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स में आराम दे, वो आपको देखने वाली बात है। तो आप शहद को जो है कुछ जो है इसके साथ यूज़ होने वाली चीज़ों के नाम नोट कर सकते हैं, कि जो है इनमें से आप ऑप्शन में किसी भी एक चीज़ के साथ जो है शहद का प्रयोग करेंगे तो आपकी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। जैसे कि शहद का प्रयोग जो है आप अदरक और जो है अदरक का रस निकाल के उसके साथ शहद ले सकते हैं। आप लहसुन को कूट करके लहसुन के साथ जो है शहद का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आप ग्रीन टी में मिलाकर शहद ले सकते हैं, आप दूध में मिलाकर शहद ले सकते हैं, और इसके साथ जो है आप दालचीनी पाउडर अगर बना के रखेंगे तो उसके साथ भी आप शहद का प्रयोग कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो है आप अगर शहद का प्रयोग करते हैं तो वो आपके लंग्स को बहुत मजबूत बनाता है, और जो है आपको बाहर से जो है जो भी आपको बैक्टीरिया या वायरस आपके शरीर को नुकसान करना चाह रहे हैं, उनसे जो है आपका डिफेंस जो है बॉडी का मजबूत करता है। और आप जो है अननेसेसरी जो है एंटीबायोटिक्स खाने के, बीमार होने के, जो फ्लू के सिम्टम्स आ जाते हैं जिसकी वजह से बहुत लोगों को काफ़ी लंबे समय तक बुखार वगैरह की समस्या भी आ जाती है, और जो है आपका दैनिक जो है रूटीन भी इससे डिस्टर्ब हो जाता है। इन सब चीज़ों से आप बच पाएंगे। तो आप ज़रूर जो है अच्छी क्वालिटी का शहद इस्तेमाल करें। इनमें से आप किसी भी एक इंग्रेडिएंट के साथ शहद का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, आपका जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम मजबूत होगा, और आप खुद को और अपने बच्चों को जो है इससे जो है स्वस्थ रख पाएंगे। तो उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू सो मच।